अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूँ डॉक्टर अब्दुल मन्नान, होम्यो फिजिशियन। आज हम बात करेंगे हाई कफ यानी हिचकी के बारे में। ये क्यों होती है, इसकी क्या वजूहत होती हैं और इसकी क्या अलामतें होती हैं और होम्योपैथी में इसके लिए कौन कौन सी मेडिसिन आती हैं। हमने अक्सर महसूस किया होगा कि अचानक खाना खाने के बाद या पानी पीने के बाद हिचकियाँ आने लगती हैं। इनका मुसलसल आते रहना मुश्किल का बायस बनता है। आज हम आपको हिचकियों के आने की वजह के कुछ होम्योपैथी मेडिसिन बताएंगे जो कि इसके लिए बहुत इफेक्टिव हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा हिचकियाँ आती हैं तो उसके लिए ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। सवाल ये पैदा होता है कि हिचकियाँ क्यों आती हैं। इसकी कई वजूहत हो सकती हैं, जैसा कि अगर हम बहुत तेज़ी से खाना खाते हैं तो उसकी वजह से भी हमें हिचकियाँ आने लग जाती हैं। या खाना खाने के बाद फौरी पानी पी लेने से भी हिचकियाँ जो आने लग जाती हैं। या फिर खाने को अगर सही तरह से आप चबा कर नहीं खाते हैं तो उसकी वजह से भी हिचकियाँ जो आने शुरू हो जाती हैं। इसकी एक वजह ये भी है कि आपकी जो डायाफ्राम हैं उनके जो मसल्स हैं वहाँ पे जो नर्व्स होती है वहाँ पे आपको कुछ प्रॉब्लम इकट्ठी हो जाती हैं, जिसकी वजह से भी आपको हिचकी आने लग जाती है। वहाँ से डायाफ्राम आपके जो फेफड़े हैं उनको ऊपर की तरफ जो है सांस को बार बार धकेलना शुरू कर देता है, क्योंकि जो डायाफ्राम होता है वो आपकी फेफड़ों की मदद करता है। आपके जो सांस आप लेते हैं अंदर की तरफ उसको बाहर धकेलने में मदद करता है। जब आपका सांस आप लेते हैं तो जब आपके डायफ्राम में किसी तरह की कुछ अचानक गड़बड़ होती है तो वो बार बार आपके जो सांस है उसको ऊपर की तरफ बाहर को धकेलता है, जिसकी वजह से आपको हिचकी लग जाती है। होम्योपैथी में इसके लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन आती हैं जिनका इस्तेमाल करके आप हाई कफ यानी हिचकी को ठीक कर सकते हैं। इनमें कुछ मेडिसिन के बारे में हम आपको बताएंगे। सबसे जो पहली मेडिसिन है वो है मैगफास्ट 6X। ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर तशनज और गैर अरादी हरकत की बढ़ जाने की वजह से आपको हिचकी आती है तो मैगफास्ट को आप इस्तेमाल करेंगे 6X बार में, तो ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसकी 4 गोली दिन में 3 दफ़ा आपने पानी में घोलकर पीनी है। अगर आपका जो मसला ठीक नहीं होता है तो आपने इसको हर 15-15 मिनट के वक्फे से दोहराते रहना है। इसको पानी में डाल के पीते रहना है। पानी अगर थोड़ा सा नीम गर्म हो तो ज़्यादा बेहतर है, सादा पानी भी चल सकता है। नीम गर्म पानी में अगर डालकर इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होता है। नेक्स्ट मेडिसिन है जिनसिंग। जिनसिंग जो है ये उसको अपने मदर टंग, अगर हिचकी का अमल जो है असाबी हो यानी आपके पट्ठों की वजह से हो और शदीद हिचकी हो जो पूरे जिस्म को हिला रही हो और कई दिन से जारी हो और रुकने का नाम ना ले रही हो, तो तमाम केसों में ये जो है जिनसिंग बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके आपने 10 ड्रॉप सुबह दोपहर शाम अपने थोड़े से पानी में डाल के इस्तेमाल करने हैं। इंशाल्लाह आपका जो मसला है हल हो जाएगा। नेक्स्ट मेडिसिन है नेक्सोमिका 30। नेक्सोमिका भी जो है ये भी इसके लिए बहुत ही इफेक्टिव। ये मेडिसिन वो लोग इस्तेमाल कर सकते हैं जो ज़्यादातर दफ्तरों में काम करते हैं या फिर घरों के 4 दीवारियों के अंदर ज़िंदगी बसर करते हैं, वर्जिश नहीं करते हैं, खेल कूद में हिस्सा नहीं लेते हैं। चिड़चिड़े मरीज़ों के लिए भी ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर उनको ये हिचकी लगती है तो उनके लिए ये कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन है। इसका आप इस्तेमाल करें तो आपका ये मसला हल हो जाएगा। इसको आपने 30 पावर में इस्तेमाल करना होता है। इसको भी आपने सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करना होता है। इसके मुसलसल इस्तेमाल से आपका ये मसला, जब अगर लॉन्ग टर्म तक आपको ये मसला है तो आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपका ये मसला हल हो जाएगा। नेक्स्ट मेडिसिन है कार्बोवेज। कार्बोवेज जो है जिसको भी अपने 30 पावर में इस्तेमाल करना होता है। अगर आपको बहुत ज़ोरदार हिचकी लगती है, इसके साथ ठंडे पसीने आते हैं, आपका जो पेट है उसमें हवा भर जाती है और मैदे के मकाम पर आपको गैस का जो ज़ोर है वो बहुत ज़्यादा पड़ा होता है, तो इसमें आप कार्बोवेज का इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके अलावा अगर आपको बहुत ज़्यादा डकार आते हैं और डकार आने के बाद आपको फाका महसूस होता हो तो उसमें आपने कार्बोवेज का इस्तेमाल करना है। ये भी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके भी सुबह दोपहर शाम अपने 10 कतरे जो है 2 बूंद पानी में डालकर इस्तेमाल करने हैं। इसके अलावा जो लास्ट मेडिसिन है वो है साइकोटा 30। साइकोटा जो है ये भी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है हिचकी के लिए। अगर आपको बुलंद आवाज़ में हिचकी आती है और जो करीब बैठा हुआ हो वो डर जाता है, यानी इतनी ज़्यादा आपको ऊंची आवाज़ में हिचकी आती है कि पास बैठा जो आदमी है वो भी डर जाता है आपकी हिचकी की वजह से, तो इतनी ज़्यादा अगर आपको हिचकी आती है तो आपने साइकोटा 30 इस्तेमाल करनी है। साइकोटा जो है इसमें एक और लामत भी है। अगर आपको वॉमिटिंग फील होती है, उल्टी आने को करती है,
प्यास अगर बहुत ज़्यादा है, इसके अलावा अगर आपको हैज़ा भी होता है तो ऐसे में चक्कर भी आपको आ सकते हैं, इसके अलावा सर दर्द भी आपको रहता होगा, तो ऐसे में आपने साइकोटा 30 का इस्तेमाल करना है। ये भी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसन है, इसके इस्तेमाल से आपका ये मसला हल हो जाएगा। तो ये था आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक लाजमी कर दें और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें, ताकि इसी तरह की नॉलेज वीडियो को मिलती रहे और नया कुछ सीखने का मौका मिलता रहे। अगर किसी को समझ ना आए तो कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकते हैं और मेरा व्हाट्सअप नंबर भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।